अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं जी? वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो जो लोग मुझे इंस्टा और टिकटॉक पे फॉलो कर रहे हैं तो उन्हें तो पता होगा कि कुछ टाइम पहले मेरा जो था कि फ़ोन टूट गया था। आईफोन एक्स था लास्ट मेरे पास। तो आफ्टर दैट मेरे पास ये जी एंड्रॉयड फ़ोन था, तो अपडेट नहीं कर सका। तो अभी आफ्टर 2 3 मंथ्स भी मैंने जी ये अपडेट किया है फ़ोन। तो फ़ोन दिखाते हैं आपको। तो फ़ोन लिया जी टेक्नो स्पार्क 20। तो उसकी अनबॉक्सिंग भी दिखाते हैं, फ़ोन भी आपको दिखाते हैं। स्टे ट्यून। तो जी ये फ़ोन है आ गया जी स्पार्क 20 टेक्नो का। इसमें जी G85 का प्रोसेसर है। गेमिंग आई गेस होता है, प्रोसेसर का तो मुझे इतना भी आइडिया नहीं क्योंकि गेमिंग में करता नहीं। साथ में जी स्टीरियो ड्यूल स्पीकर है इसमें, साउंड इसका अच्छा होगा। और 8+8 GB इसकी रैम है। 25 to 56 GB इसका स्टोरेज है इसकी। और 50 मेगापिक्सल का जो है इसका मेन कैमरा, 32 का जी सेल्फी कैमरा इसका। साथ में स्पार्क की ब्रांडिंग है, 20 लिखा हुआ है। ऊपर से सील्ड बॉक्स। बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या आता है। बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स है, इसको करते हैं ओपन। टेक्नो की ब्रांडिंग भी है। एक मिनट यार, ब्रांडिंग आ गई। साथ इसमें ये शीट चढ़ी है, ऊपर कोई स्पेसिफिकेशन लिखी है सारी दोबारा। नीचे से इसको ओपन करते हैं। फ़ोन हो गया जी ओपन। ये जी इसकी बैक है, आईफोन वाले कैमरा था इसके। साथ ये LED फ्लैश है। फ़ोन चेक कर लेते हैं। फ़ोन ऑन है जी पहले, नेक्स्ट करते हैं। बाकी इसका डिस्प्ले वगैरह 5 होल आता है इसमें। और आई गेस इसमें वो भी है डायनेमिक आइलैंड जो है आजकल वो भी आ रहा है। तो ये इसका डिस्प्ले है। ऐप्स वगैरह इसमें देखते हैं जी। हमारा काम होता है जी कैमरे के साथ। कैमरा इसका चेक कर लेते हैं। 50 मेगापिक्सल का कैमरा है और अच्छा कैमरा है जी। इसमें वीडियो है, शॉर्ट वीडियो है। इसके अलावा सुपर नाइट है, प्रो का ऑप्शन है। काफ़ी ऑप्शन दिए हैं इसमें। और इसके अलावा बॉक्स में जी और क्या वो देख सकते हैं। बॉक्स में जी आ गया जी सिलिकॉन कवर, ठीक क्वालिटी की है। उसके अलावा जिसमें सेम एडेप्टर टूल है, चार्जर है और केबल। तो ये चीज़ें निकली बॉक्स से। ये फ़ोन की फर्स्ट लुक है। लुक प्रीमियम लग रही, थोड़ी ज़्यादा आगे डिज़ाइन आ रहा है। और बाकी कैमरे के इसके टेस्ट वगैरह करेंगे तो उसका मैं व्लॉग बनाऊंगा नेक्स्ट। तो देखते रहें। थैंक यू।